तो हेलो गाइस, सभी भाइयों को राम राम। देख सकते हैं आज हम आए थे एक घर में जहाँ पर दीवार में बहुत सारी सीलन आ रही थी। तो ये कुछ देख सकते हैं, दीवार के साइड के इनके जॉइंट पूरे खुले हुए थे। तो यहाँ से क्या बरसात का पानी सीधा दीवार में उतर के और अंदर कमरे में पूरा सीलन से कलर पेंट पूरा ख़राब हो चुका है। इनके कम से कम 2-3 बार इनने कलर कर चुका है, पर ये दिक्कत नहीं गई है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे। तो हमारे पास ये केटू का SBR बॉन्ड है, वाटरप्रूफिंग वाला, जिससे कि पानी और लीकेज को ठीक किया जाता है। तो आज हम इसकी सहायता से इसको पूरा सील को रिपेयर करेंगे। तो अंत तक जरूर देखें। अब हम अंदर बाथरूम में दिखाएंगे। देख सकते हैं ये पूरी दीवार भीग चुकी है। देख सकते हैं पूरे में कलर ख़राब हो चुका है दीवार का। तो दीवार का कलर 4-5 बार इनने मालिक ने करा लिया, पर सही नहीं हुआ है। तो वो हम चालू करेंगे, इसको स्टार्ट करेंगे। तो देख सकते हैं पहले हमने ये JK का बढ़िया वाइट सीमेंट लिया है, ताकि बढ़िया ही वाइट सीमेंट लें इसके अंदर, क्योंकि कलर वाला अगर वाइट सीमेंट लेंगे तो वो इतना पकड़ नहीं करेगा और फट जाएगा। तो इसमें पहले बढ़िया ही सीमेंट यूज़ करें। तो हमने JK का बढ़िया सीमेंट यूज़ किया है। पहले हम इसके अंदर देख सकते हैं तगारी में सीमेंट डाल लेंगे। फिर इसके अंदर हम पानी डाल लेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालें, थोड़ा टाइट हैवी में बनाना है हमको माल। तो हम ज़्यादा पानी नहीं डालें, क्योंकि ज़्यादा पानी डाल देंगे तो लपसी सा हो जाएगा, एकदम गाढ़ा सा नहीं रहेगा ये। तो अब हम इसके अंदर देखते हैं, इसको मिलाना चालू करते हैं। तो पहले इसको थोड़ा हम मिला लेंगे। अब हम देख सकते हैं, इसको मिला लेंगे। और उसके बाद ये हमारा जो K2 का SBR बॉन्ड का केमिकल है, जो वाटर प्रूफिंग के लिए यूज़ किया जाता है, तो इसको अब हम इसके सीमेंट में मात्रा से मिला लेंगे। तो अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो हमने ओपन कर लिया है ये। अब हम इसको इसके अंदर डाल देंगे। तो हम इसको देख सकते हैं बढ़िया इसकी मात्रा के हिसाब से हम डाल लेंगे। और डालने के बाद इसको हम मिक्स कर देंगे। ये हमको ज़्यादा ढीला नहीं करना है, इसको टाइट ही रखना है थोड़ा। तो अब हम इसको मिक्स कर लेंगे पहले। ये एकदम पक्का जोड़ है और इससे पानी बिल्कुल रुक जाएगा। तो किसी को भी ये करवाना हो या कुछ राय लेनी हो तो हमारे इस YouTube चैनल पे कमेंट कर सकते हैं, या तो हमारे इंस्टा और फेसबुक अकाउंट पे भी हमारे को कमेंट कर सकते हैं। और हमने अकाउंट के प्रोफाइल में अपना WhatsApp नंबर भी दे रखा है, उसमें से जाके आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं पहले हम लगाने से पहले इसके साइड में पहले पूरे में पानी से इसको भिगा लेंगे, ताकि जो हमारा जो लेप बनाया है हमने वो सही से चिपक सके। तो हम पहले पानी डाल देंगे पूरी दराज में। और अब हम हमारा मसाला मिला लेंगे एकदम ढीला करके, आटे के हिसाब से। देख सकते हैं अब हम लगाना चालू करेंगे। तो पहले हम इसको चारों जॉइंट को बढ़िया सा टाइट दबा दबा के भर देंगे। टेपर बना लेंगे हम एक तरीके का, जो कि पानी सीधा गिर के नीचे चला जाए। तो अब इसको हम टेपर बना लेंगे। तो हमने वीडियो थोड़ी फास्ट कर दी है। तो थोड़ा सीमेंट मोटा ही मोटा लगाया हमने, ताकि जल्दी ये टूटे कुछ नहीं। तो पहले हम इसको बढ़िया सा लगा लेंगे। ये बहुत आसान तरीका है, ज़्यादा इसमें कोई मेहनत नहीं लगती है, उसमें खर्चा भी कम आता है। तो किसी को घर बैठे भी कर सकते हैं लोग। तो एक थैली हमारी ख़त्म हो चुकी है, अब दूसरी थैली हम मिला लेंगे उसी हिसाब से जिससे मैं पहले मिलाया। तो अब इसको दूसरी थैली को भी लगा देंगे। तो ये हमारा देख सकते हैं 10 फीट तो हो चुका है हमारा।
अब देख सकते हैं पूरी दीवार 15 फीट की थी, 15 फीट में 2 थैली हमारी लग चुकी है। अब ये तीसरी थैली हमारी लगनी जा रही है वाइट सीमेंट की, यानी 3 किलो सीमेंट चला गया है हमारा पूरा। तो तीसरा का मिश्रण भी हम सही से कर लेंगे अच्छे तरीके से। तो पहले हम ऊपर ने हमने पानी नहीं मारा था, तो ऊपर भी हम पानी मार लेंगे ताकि यह बढ़िया से चिपक जाए। तो पानी का ज़रूर उपयोग सही से करें। तो ऊपर की तरफ हम लगा लेंगे, देख सकते हैं। टोटल हमारी ये 30-35 फीट दीवार थी। जिसमें हमारा 3.5 किलो सीमेंट चला गया है और 1 लीटर पूरा SBR चला गया हमारा। अब हम देख सकते हैं वो हमारा पूरा हो चुका है। और अब हम इसके कोटिंग के लिए पहले गोला टाइप बना लेंगे, यानी बढ़िया सा पेंट बना लेंगे जिससे वाटरप्रूफिंग होती है, उस तरीके का हम पेंट बना लेंगे। तो पहले हम 1 किलो सीमेंट और डाल लेंगे। तो पहले कोटिंग के लिए हम गाढ़ा ही रखेंगे, ज़्यादा ढीला नहीं रखेंगे। तो इसको मिक्स कर लेंगे पहले। तो अब हम देख सकते हैं डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर केमिकल मिला लेंगे। तो अभी हमारा ये ढीला है बहुत। तो केमिकल डालने के बाद अब हम इसकी कोटिंग कर लेंगे बढ़िया सी। तो अब इसको देख सकते हैं हमने कोटिंग चालू कर दिया है। बढ़िया सी इसकी चारों तरफ से कोटिंग कर देंगे पूरे में, ताकि पानी नीचे नहीं उतरे। तो कोटिंग देख सकते हैं हम ब्रश से कर रहे हैं, कलर वाले ब्रश से मोटी मोटी लेयर बना रहे हैं ताकि पानी अंदर ना उतरे, साइड से भी और ऊपर भी फिरा रहे हैं। बारिश में ये बहुत दिक्कत देता है, पूरा कलर ख़राब हो जाता है और दीवार भी कमज़ोर होती है इससे। तो कृपया ध्यान दीजिए घर पे थोड़ा, और ये तरीका आजमाइए तो आपका घर बच जाएगा इससे, और दीवार भी बच जाएगी कमज़ोर होने से। तो कृपया इसी तरीके से देख सकते हैं हमारा ये पूरा हमने मार दिया है आखिर तक, पूरा इसी तरीके का लेप लगा दिया है। अब इसको थोड़ी देर सूखने के बाद अब हम इसके ऊपर पतला वाला कोटिंग भी कर देंगे। ये हमारा बिल्कुल पतला कोट है, वो हमारा थोड़ा मोटा था, ये पतला कोट है। तो हम इसको पूरे में कर देंगे ताकि इसकी मजबूती एकदम 5 देख सकते हैं एकदम चिकना हो चुका है ये। अब इससे पानी जाने की कहीं भी जगह नहीं बची हुई है। तो अब हम 4-5 घंटे बाद सूखने के बाद अब इसको चेक कर लेते हैं। हम देख सकते हैं पानी डाल के देखेंगे इसके ऊपर। तो ये हमारा बंदा पानी भर रहा है, देख सकते हैं पानी डाल के देख रहे हैं, देख सकते हैं इसमें पानी डाल रहे हैं हम। तो पानी एकदम देख सकते हैं नीचे दीवार पे जा रहा है सीधा। तो आज के लिए इतना ही। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.